केशकाल घाटी छत्तीसगढ़ के कोंडागांव जिले में स्थित एक प्राकृतिक सुंदरता से भरी घाटी है। यह घाटी कोंडागांव से लगभग 60 किलोमीटर उत्तर में और जगदलपुर से लगभग 129 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। केशकाल घाटी एक पहाड़ी घाटी है जो दो पहाड़ों के बीच स्थित है। घाटी की ऊंचाई लगभग 1000 मीटर है। केशकाल घाटी में बहने वाली नदी का नाम भी केशकाल है। केशकाल घाटी एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। यहाँ हर साल हजारों पर्यटक घूमने आते हैं। केशकाल घाटी में कई प्राकृतिक आकर्षण हैं।